ફ્રાન્સની રાજધાની પેરિસમાં ટ્રાફિક ચેકિંગ દરમિયાન એક 70 વર્ષીય ડ્રાઈવરનું પોલીસની ગોળી વાગવાથી મૃત્યુ થઈ ગયું। આ ઘટના બાદ સતત 3 દિવસથી અહીં હિંસક પ્રદર્શનો થઈ રહ્યા છે અને એક પછી એક લોકોની ધરપકડ પણ થઈ રહી છે। ફ્રાન્સના ગૃહમંત્રી ગેરાલ્ડ ડાર્મનીને ટ્વીટ કરીને એમ પણ દાવો કર્યો છે કે આખી રાત પ્રદર્શનકારીઓએ સમગ્ર દેશમાં શાળાઓ, ટાઉન હોલ અને પોલીસ સ્ટેશનોને નિશાન બનાવ્યા હતા। છેલ્લી બે રાતોથી ફ્રાન્સના અલગ અલગ શહેરોમાં પ્રદર્શનકારીઓ દ્વારા મોટા પાયે આગ લાગવાની ઘટનાઓ થઈ છે, જેમાં અનેક કાર, સરકારી ઇમારતો નષ્ટ થઈ ગઈ છે। પેરિસના બહારના ભાગમાં કર્ફ્યુ લાગુ કરી દેવામાં આવ્યો છે। ચીનના રાષ્ટ્રપતિ શી જિનપિંગ આગામી સપ્તાહે ભારતની અધ્યક્ષતામાં યોજનારી એસસીઓ એટલે કે શાંઘાઈ કોઓપરેશન ઓર્ગેનાઇઝેશનની બેઠકમાં ભાગ લેશે। શી જિનપિંગ આ બેઠકમાં વર્ચ્યુઅલ રીતે જોડાશે। ચીને તેની સત્તાવાર જાહેરાત કરી છે। ચીનના વિદેશ મંત્રાલયે એક નિવેદનમાં કહ્યું છે કે વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીના આમંત્રણ પર રાષ્ટ્રપતિ શી જિનપિંગ વિડીયો કોન્ફરન્સના માધ્યમથી 23મી એસસીઓ કાઉન્સિલના અધ્યક્ષોની બેઠકમાં ભાગ લેશે। હાલમાં ભારત અને ચીન વચ્ચે સરહદ વિવાદના કારણે બંને દેશના સંબંધોમાં તણાવ છે। આ જ કારણ છે કે એસસીઓની બેઠકમાં ચીનના રાષ્ટ્રપતિની હાજરીને લઈને શંકા હતી। જોકે હવે ચીની સરકારે એક સત્તાવાર નિવેદન જારી કરીને શી જિનપિંગની બેઠકમાં ભાગ લેવાની વાતને સમર્થન આપ્યું છે। રશિયાના રાષ્ટ્રપતિ વ્લાદિમીર પુતિને વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીના મિત્ર ગણીને વખાણ કર્યા છે। તેમણે રશિયામાં સ્થાનિક ઉત્પાદનો અને બ્રાન્ડ્સને પ્રોત્સાહિત કરવા માટે ભારતનું ઉદાહરણ આપ્યું છે। મેક ઇન ઇન્ડિયા કોન્સેપ્ટની પ્રશંસા કરતા પુતિને કહ્યું છે કે ભારતને તેના સકારાત્મક પરિણામો મળ્યા છે। આ દરમિયાન પુતિને કહ્યું છે કે યુક્રેન યુદ્ધ પછી લાદવામાં આવેલા પ્રતિબંધોની રશિયન બજાર પર કોઈ અસર થઈ નથી। યુક્રેન યુદ્ધ બાદથી રશિયા સખત આર્થિક પ્રતિબંધોનો સામનો કરી રહ્યું છે। આ પ્રતિબંધોના કારણે ત્યાંની અર્થવ્યવસ્થા ડગમગી ગઈ છે અને ઉદ્યોગો અને વ્યવસાયોના બજારો બંધ થઈ ગયા છે। આવી સ્થિતિમાં રાષ્ટ્રપતિ પુતિન ઈચ્છે છે કે ભારતના મેક ઇન ઇન્ડિયાની તર્જ પર રશિયામાં સ્વદેશી ઉત્પાદનો પર ભાર મૂકવામાં આવે અને તમામ જરૂરી વસ્તુઓ દેશમાં જ તૈયાર કરવામાં આવે। પાકિસ્તાનના વડાપ્રધાન શહબાઝ શરીફ વિડીયો કોન્ફરન્સના માધ્યમ દ્વારા ભારતમાં યોજાનારી એસસીઓ સીએચએસની 23મી બેઠકમાં ભાગ લેશે। આ બેઠક 4 જુલાઈ 2023ના રોજ આયોજિત કરવામાં આવશે। પાકિસ્તાનના વિદેશ મંત્રાલયે જણાવ્યું હતું કે એસસીઓના વર્તમાન અધ્યક્ષ તરીકે ભારતના વડાપ્રધાને પાકિસ્તાનના વડાપ્રધાનને એસસીઓ સીએચએસ બેઠકમાં ભાગ લેવાનું આમંત્રણ આપ્યું હતું। પાકિસ્તાનના વિદેશ મંત્રાલયે નિવેદનમાં કહ્યું છે કે એસસીઓ કાઉન્સિલ ઓફ હેડ ઓફ સ્ટેટની બેઠકમાં નેતાઓ મહત્વપૂર્ણ વૈશ્વિક અને પ્રાદેશિક મુદ્દાઓ પર ચર્ચા કરશે અને એસસીઓ સભ્ય દેશો વચ્ચે સહયોગની ભાવિ દિશા નક્કી કરશે। આ વર્ષે એસસીઓ સીએચએસ સંસ્થાના નવા સભ્ય તરીકે ઈરાનનું સ્વાગત કરશે। કંગાળ પાકિસ્તાને આઈએમએફ આગળ કરેલી કાકલુદીઓ આખરે કામ આવી છે। આઈએમએફ ઇન્ટરનેશનલ મોનેટરી ફંડ દ્વારા હવે પાકિસ્તાનને 3 અબજ ડોલરની મદદ કરવાની જાહેરાત કરવામાં આવી છે। આમ પાકિસ્તાન પર દેવાળિયા જાહેર થવાનો ખતરો પણ હાલ પૂરતો ટળી ગયો છે। આઈએમએફે 2019માં પાકિસ્તાનને 21મી વખત લોન આપી હતી અને આ સમય મર્યાદા 30 જૂને પૂરી થઈ હતી। જો આઈએમએફ વધુ લોન ના આપત તો પાકિસ્તાનની તકલીફ વધી શકી હોત। દેશમાં એમ પણ બેકારી અને ભૂખમરા જેવી સ્થિતિ છે અને તેમાં દેવાળિયા થવાના કારણે લોકોની મુશ્કેલી વધતી જાય છે। પાકિસ્તાનમાં લોકો શ્રીલંકાની જેમ સરકાર સામે બગાવત પર કરત તેવો ડર પણ છે। આમ 3 અબજ ડોલરની લોન એક સ્ટેન્ડબાય એગ્રીમેન્ટ છે, હજી તેને આઈએમએફના બોર્ડની મંજૂરી મળવાની બાકી છે। જોકે બોર્ડ દ્વારા પણ મંજૂરી આપવામાં આવશે તે નિશ્ચિત છે। દેશભરમાં ચોમાસું એડવાન્સ સ્ટેજ પર પહોંચી ગયું છે। આ અઠવાડિયે લગભગ તમામ રાજ્યોમાં વરસાદની ચેતવણી હવામાન વિભાગ દ્વારા આપવામાં આવી છે। હવામાન વિભાગના જણાવ્યા અનુસાર આગામી 24 કલાકમાં મધ્યપ્રદેશ, રાજસ્થાન સહિત 19 રાજ્યોમાં ભારે વરસાદની સંભાવના છે। જોકે દેશમાં સામાન્ય કરતાં 13% ઓછો વરસાદ થયો છે। ઉત્તર પશ્ચિમી રાજ્યોમાં સામાન્ય કરતાં 40% વધુ વરસાદ નોંધાયો છે, જ્યારે દક્ષિણ ભારતમાં સામાન્ય કરતાં 45% ઓછો વરસાદ થયો છે। શુક્રવારે ગુજરાત, આસામ, બિહાર અને ઉત્તર પ્રદેશમાં વરસાદ પડ્યો હતો। બિહારમાં ભારે વરસાદના કારણે જનજીવન ખોરવાયું છે અને ઇમરજન્સી સેવાઓને પણ અસર પહોંચી છે। સમસ્તીપુર જિલ્લામાં દર્દીઓને લઈ જતી એમ્બ્યુલન્સ પણ વરસાદની ભેટ ચડી ગઈ હતી।
आरोग्य सेवाओं खोरवाई थी। केटलीक जग्याए होस्पिटल में पानी भराई जता दर्दियों ने पण भारे हालाकी नो सामनो करवो पड्यो हतो। केटलीक जग्याए एम्ब्युलेंस ने पसार थवा माटे रस्तो पण न हतो। केटलीक जग्याए एम्ब्युलेंस ना इंजीन में पानी भराई जता एम्ब्युलेंस बगड़ी हती अने दर्दियों होस्पिटल सुधी पहोंची शक्या न हता। कांग्रेस नेता राहुल गांधीए हिंसाग्रस्त मणिपुर में राहत केम्पनी मुलाकात लीधा बाद राज्यपाल की मुलाकात लीधी थी। राज्यपाल की मुलाकात बाद राहुल गांधीए जणाव्युं हतुं के मणिपुर में शांति की जरूर है, हूँ मणिपुर में शांति स्थापवा मांगू छू। मैं केटलाक राहत केम्पोनी मुलाकात लीधी थी, मने राहत केम्पो में घनी अछत होय तेवुं लाग्युं। सरकारे मणिपुर ना लोको माटे काम करवुं जोईए। मणिपुर को शांति की जरूरत है, हिंसा से कुछ नहीं होने वाला है। ये कैंप्स में मैं गया, हर कम्युनिटी से मैंने बात की। रिलीफ कैंप्स में थोड़ी कमियां हैं, दवाई की कमी है, खाने की थोड़ी कमी है, तो सरकार को इन चीजों के बारे में एक्शन लेना चाहिए। मगर मेरी अपील है हर व्यक्ति से, मणिपुर के हर व्यक्ति से, कि मणिपुर को शांति की जरूरत है। मैं यहाँ हाजिर हूँ, जो भी मैं कर सकता हूँ, जो भी मदद मैं कर सकता हूँ शांति के लिए, मैं करने को लिए। राहुल गांधी हिंसाग्रस्त मणिपुर ना प्रवासी छे, त्यारे तेमणे मणिपुर ना मोइरांग खाते राहत केम्प की मुलाकात लीधी थी। तेमणे असरग्रस्तों साथे बातचीत करी हती अने केम्प में मळती व्यवस्था की माहिती मांगी हती। तेमणी साथे मणिपुर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कैशम मेघचंद्र सिंह पण हाजर रहा था। जो राहुल गांधी ने स्थानिक भाषा ने स्थानिक मुश्किलों बाबते माहिती आपता जोवा मळ्या हता। पूर्वोत्तर राज्य मणिपुर में चाली रहे हिंसा वच्चे राज्य सीएम बीरेन सिंह ट्वीट कर स्पष्ट करूं कि मुख्यमंत्री पद पर राजीनामु नहीं आवे। अगाउ घनी महिलाओं मणिपुर मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह राजीनामा पत्र फाड़ी नाख्य हो। तमने जणावी दीए कि मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह इम्फाल में राजभवन जाइने राज्यपाल अनसुया उकैये ने मळवानो प्लान हतो। आ बैठक दरमियान राज्यपाल ने राजीनामु सौंपवाना हता। एन बीरेन सिंह शुक्रवारे सवारे गवर्नर हाउस जेवा रवाना थया हता। आ दरमियान केटलीक महिला समर्थकोए राजभवन नी बहार रोड ब्लॉक करी दीधो हतो ने मुख्यमंत्री ना काफला ने आगळ जवा दीधा न हता। आ पछी केटलीक महिला समर्थकोए तेमनुं राजीनामु फाड़ी नाख्युं ने राजीनामु न आपवा विनंती करी। दिल्ली में आठ सरकार अधिकारियों ने ट्रांसफर पोस्टिंग पर केंद्र सरकार ना वटहुकुम ने पड़कारती अरजी सुप्रीम कोर्ट में पहुंची है। केंद्र सरकार दिल्ली में ग्रुप ए अधिकारियों की बदली माटे अने तेमनी सामे शिस्त भंग पगला माटे नेशनल कैपिटल पब्लिक सर्विस ऑथोरिटी ने लईने वटहुकुम बहार पाड्यो हतो, तेनो अरविंद केजरीवाल की सरकारे विरोध करी रही छे। आ वटहुकुम अमल थोड़ा दिवसों पहला सुप्रीम कोर्टे दिल्ली में पुलिस कायदो व्यवस्था और अन्य तमाम सेवाओं नियंत्रण दिल्ली सरकार ने सौंपी दीधु हतु। आम आदमी पार्टी नो आरोप छे कि केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट ना आदेश नु पण पालन नथी करी रही अने आ वटहुकुम गैरबंधारणीय छे। एमपीसीबी नी कार्यकर्ता अध्यक्ष सुप्रिया सुले पत्रकार परिषद में भाजप पर कटाक्ष कर्या हता। सुप्रिया सुले ना कहेवा प्रमाणे 2019 में टूंका गाळा नी सरकार नी रचना ने लईने बन्ने पक्षों वच्चे शाब्दिक युद्ध थयुं हतुं। भाजप पास न तो राज्य मैं न तो देश माटे कोई दृष्टिकोण है। पत्रकारों साथे बात करता सुरे कहूं छे कि मने खुशी है कि केन्द्र राज्य की राजनीति मारा पिता और भाई आसपास फरे छे। ते सहित तेमणे देवेंद्र फडणवीस पर निशान साधता कहूं छे कि मोंघवारी ने घटाड़वा ने महिलाओं की सुरक्षा माटेना निर्णयों लेवा तेमनी पासे समय ज नथी। फडणवीसे ताजेतर में कहूं छे कि शरद पवार छेल्ली चूंटणी पछी भाजप साथे सरकार बनावा माटे तैयार हता परंतु पछी पाछा फर्या। वडाप्रधान नरेन्द्र मोदीए दिल्ली यूनिवर्सिटी जवा माटे दिल्ली मेट्रो नो उपयोग कर्यो हतो। पीएम मोदी नो पहला रोड मार्गे दिल्ली यूनिवर्सिटी जवानो कार्यक्रम हतो। छेल्ली घड़ीए कार्यक्रम बदलवामां आव्यो हतो। पीएम मोदीए दिल्ली मेट्रो में सामान्य लोको साथे बैठा अने मुसाफरो साथे बातचीत पण करी हती। पीएम मोदीए पहला एक कार्ड द्वारा मेट्रो में प्रवेश कर्यो अने पछी ट्रेन में बेसीने मुसाफरी करी हती। दिल्ली यूनिवर्सिटीए 100 वर्ष पूर्ण कर्या अने आ प्रसंगे शताब्दी उजवणी कार्यक्रमनुं आयोजन करवामां आव्युं हतुं। डीयू की स्थापना ब्रिटिश शासन दरमियान 1 मे 1922 ना रोज करवामां आवी हती। वडाप्रधान नरेन्द्र मोदी 30 जूने दिल्ली यूनिवर्सिटीना शताब्दी समारोह में शामिल थया हता। कार्यक्रम दरमियान वडाप्रधान दिल्ली यूनिवर्सिटीना कॉम्प्यूटर सेंटर और टेक्नोलॉजी सेंटर की इमारत अने यूनिवर्सिटीना उत्तर कैम्पस में
बनावर एकेडमिक ब्लॉक नो शिलान्यास कर आ समय वाप्रधाने जणाव्युं कि आपणे शिक्षण संस्थाए विश्व में पोतानी आगवी ओळख बनावी रही छे। तेनी पाछळ सौथी मोटी मार्गदर्शक शक्ति भारत की युवा शक्ति छे। एक समय हतो ज्यारे विद्यार्थी कोईपण संस्था में प्रवेश पहला प्लेसमेंट ने ज प्राथमिकता आपता हता। युवा हवे कईक नवुं करवा मांगे छे। 2014 पहला देश में थोड़ा स्टार्टअप हता, हवे भारत में स्टार्टअप की संख्या 1 लाख ने वटावी गई छे। दिल्ली यूनिवर्सिटी नो इतिहास खास छे, ते मात्र यूनिवर्सिटी नथी परंतु एक आंदोलन छे। आ यूनिवर्सिटीए तेना लांबा इतिहास में दरेक चळवळ जीवी छे। राजस्थान में चूंटणी संदर्भे केन्द्रीय मंत्री अमित शाहे उदयपुर में जंगी रेली ने संबोधी हती। तेमणे जणाव्युं हतुं कि वडाप्रधान नरेन्द्र मोदी 9 वर्ष गरीब कल्याण माटेना छे। पीएम मोदी ने जे सम्मान समग्र विश्व माथी मळे छे ते भाजप के कोईनुं व्यक्तिगत नथी, सम्मान भारतना समग्र 130 करोड़ जनतानुं छे। और जहां पर गए वहां मोदी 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 के नारे लगे। मित्रों, मोदी जी को ये जो सम्मान समग्र विश्व में मिल रहा है, ये मोदी जी का सम्मान नहीं, ये भारतीय जनता पार्टी का सम्मान नहीं है, ये मेरे मेवाड़ के भाइयों बहनों का, राजस्थान के भाइयों बहनों का और देश की 130 करोड़ की जनता का सम्मान है। मित्रों, जनता का सम्मान। भाजपना चूंटणी प्रचार अभियान कार्यक्रम में राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डाए जणाव्युं हतुं कि भारत पहला भ्रष्टाचार माटे जाणीतुं हतुं। बीजी 2G 3G कोलसा कौभांड ऑगस्टा वेस्टलैंड कॉमनवेल्थ कौभांड जेवा कौभांडों ने कारण ज भारत जाणीतुं हतुं। हवे पीएम मोदी नेतृत्व में भारत विश्व की 5वीं सौथी मोटी अर्थव्यवस्था छे। वडाप्रधान मोदीए देश की राजकीय संस्कृति बदली नाखी छे। भाजपनी सरकार एक जवाबदारीपूर्वक काम करती सरकार छे। 9 साल पहले क्या था? भारत भ्रष्टाचारी देशों में हमारा नाम शामिल था। 2G 3G 4G कोल का घोटाला, कोयले का घोटाला, ऑगस्टा वेस्टलैंड का घोटाला, अलकतरा का घोटाला, कॉमनवेल्थ गेम का घोटाला और आदर्श स्कैम का घोटाला। यानी इन्होंने कोयला यानी जमीन के अंदर नहीं छोड़ा, जमीन पर नहीं छोड़ा और गगन में भी नहीं छोड़ा, तीनों लोक में भ्रष्टाचार किया। ये कांग्रेस पार्टी की सरकार। यूपी ना डॉन अतिक अहमदे पचावी पाड़ेली जमीन पर यूपी ना मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथे आवासों निर्माण करी गरीबों ने सौंपया था। प्रयागराज खाते 76 फ्लेटों निर्माण करीने गरीबों ने चावी सौंपी थी। आ गरीबों पासे पहला रहेवा माटे कोई मकान नहोतुं, गरीब लोगों ए मकान मळता योगी आदित्यनाथ ने नरेन्द्र मोदी नो आभार मान्यो हतो। बहुत अच्छा लग रहा है, कल्पना भी नहीं कर सकते थे कि हमारा अपना खुद का मकान बनेगा और आज के युग में तो आप खुद ही जानते महंगाई कितनी है। हमने कभी सोचा ही नहीं था कि जीते जी हमारा मकान खुद का होगा। बहुत अच्छा लग रहा है कि अपनी छत पे हैं अब हम। अब कोई कहेगा नहीं यहाँ से हटिए, पानी की दिक्कत है, कोई कुछ नहीं बोल पाएगा। पहले नेता लोग अच्छे नहीं थे, अब जब से मोदी और योगी हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। लोगों को लगता है काम नहीं हो रहा मगर ये नहीं समझते कि घर को एक बंदा नहीं संभाल पाते, वो तो देश संभाल रहे। प्रयागराज अतिक अहमद की 500 करोड़ थी वधुनी संपत्ति सहित लगभग 10 माफियाओं की संपत्ति हवे यूपी सरकार की तिजोरी में जशे, जेमां अतिक अहमद पास लगभग 3.5 अबज रूपया की फिक्स संपत्ति छे। आ माटे पोलीसे कवायत तेज करी छे। गैंगस्टर एक्ट की कलम 14(1) हेठ पोलीसे कुख्यात गैंगस्टर मोहम्मद अतिक अहमद की धरपकड़ करी हती। मुजफ्फरना भूतपूर्व ब्लॉक चीफ दिलीप मिश्राए गुनेगारो राजेश यादव, पप्पू गांजिया, कॉपीकेट माफिया के एल पटेल और अन्य घना माफियाओनी अतिकना ऑपरेटरोनी स्थावर मिलकतों जप्त करी हती। पोलिस नु कहेवू छे कि माफिया अतिक अहमदना झूंसी चकिया सिविल लाइसेंस कसारी मसारी झालवा लखनऊ कौशाम्बीमा स्थित लगभग 3.45 अबज रूपयानी संपत्ति गैंगस्टर एक्ट हेठ जप्त करवामां आवी छे। 500 करोड़ थी वधुनी मिलकत राज्य सरकार की तिजोरी में समावा माटे पोलिस कवायत करी रही छे।
तमिलनाडु में भ्रष्टाचार आरोपों सामनो करी रहेला मंत्री वी सेंथिल बालाजी ने राज्यपाल आर एन रविए मंत्री परिषद में बरतरफ कर दीधा छे। जणावी दईए के मंत्री सेंथिल बालाजी पर मनी लॉन्ड्रिंग थी लईने नौकरी ना बदला में पैसा पड़ावा सुधीना गंभीर आक्षेप नो सामनो करवो पड़ी रह्यो छे। आ आरोपों कारण तेने न्यायिक कस्टडी 12 जुलाई सुधी लंबावामां आवी छे। राज्यपाले पत्र जाहिर करीने बालाजी ने मंत्री पद पर हटावी दीधा छे। तमिलनाडु राजभवन द्वारा एक अखबारी याद द्वारा मंत्री ने बरतरफ कर्या होवानी माहिती आपवामां आवी छे। अत्रे उल्लेखनीय छे कि भ्रष्टाचार केस में लगभग 15 दिवस पहला धरपकड़ करवामां आवेली वी सेंथिल बालाजी की ज्युडिशियल कस्टडी एक दिवस पहला एटले के 12 जुलाई सुधी लंबावामां आवी छे। आदेश चेन्नई की प्रिंसिपल सेशन्स कोर्टे आप्यो छे। तमिलनाडु में राज्यपाल आर एन रविए राज्य सरकार प्रधान सेंथिल बालाजी ने पद पर हटाया था। राज्यपाले पोतानो निर्णय परत लेवा लेता राजकीय गरमाव आव्यो छे। डीएमके राज्यपाल पर प्रहारो कर्या अने केन्द्र सरकार पर पण निशान साधता ज्यारे मुख्य प्रधान एमके स्टालिने राज्यपाल निर्णय विरुद्ध कोर्ट में जवानी बात करी हती त्यारे डीएमके ना समर्थकों विविध स्थलों पोस्टर लगाव्या हता। आ पोस्टरो में ते केन्द्रीय मंत्रियों की तस्वीरों छे जेमनी सामे घणा केस चाली रह्या छे अने तेओ हजु पण केन्द्रीय केबिनेट में सामेल छे। राज्यपाल रविए एक निवेदन में कहू छे के सेंथिल बालाजी अने गंभीर केसों में कार्यवाही सामनो करे छे। मंत्री परिषद में सेंथिल बालाजी होवू ए न्याय तपास सहित कायदाकीय प्रक्रिया पर प्रतिकूल असर पड़शे। भोपाल में वडाप्रधान नरेन्द्र मोदी द्वारा आपवामां आवेला यूनिफॉर्म सिविल कोड पर डेट्रिक यथावत छे। दरमियान शनिवार एआईएमआईएम वडा असुद्दीन ओवैसीए पीएम मोदी ने यूसीसी संबंधित घणा सवाल कर्या हता। सांसद असुद्दीन ओवैसीए जणाव्युं कि पीएम मोदी कहे छे कि मुस्लिमों एक जूथ पसमंदा मुस्लिमों ने आग वधवा देतुं नथी परंतु सत्य ए छे कि बधा मुस्लिम गरीब छे। उच्च वर्गना मुस्लिमों अन्य पछात वर्गो करता पण वधु गरीब छे। नरेन्द्र मोदी तमाम भारतीयों वडाप्रधान छे परंतु तेमणे लघुमती कल्याण बजेट में 40% नो घटाड़ो केम कर्यो। ओवैसीए वधुमां कह्युं छे के सरकार दलित मुस्लिमों माटे अनुसूचित जाति अनामत नो विरोध शा माटे करी रही छे। भाजप शा माटे पछात मुस्लिमों माटे अनामत नो विरोध करी रही छे। वडाप्रधान नरेन्द्र मोदी ज्यारथी यूनिफॉर्म सिविल कोड नो उल्लेख कर्यो त्यारथी तेनी चर्चा चाली रही छे। आ बधानी वच्चे सूत्रोने टांकीने माहिती सामे आवी छे कि मोदी सरकार चौमासु सत्रमां समान नागरिक संहिता एटले के यूसीसी नो प्रस्ताव लावी शके छे। जुलाईमां चौमासु सत्र बोलावामां आवशे अने आ अंगेनो अंतिम निर्णय संसदीय बाबतोनी केबिनेट समितिनी बेठकमां लेवामां आवशे। सूत्रों पासेथी प्राप्त माहिती अनुसार केन्द्र सरकार वती समान नागरिक संहिताना बिलने संसदीय स्थायी समितिने मोकलवामां आवी शके छे जे आ अंगे तमाम हितधारकों पासेथी तेमना मंतव्यो मांगशे। चौमासा सत्र में यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी नी रजूआत संसद में राजकीय हुबाड़ो मचावशे। ज्यारथी पीएम मोदी यूसीसी नो उल्लेख कर्यो छे त्यारथी कांग्रेस सहित तमाम विपक्षी पार्टीओ सतत भाजप पर प्रहारो करी रही छे। उत्तराखंड सरकारे यूनिफॉर्म सिविल कोड नो मुद्दो तैयार करवा माटे सर्वोच्च अदालतना निवृत्त न्यायाधीश की अध्यक्षता में समिति की रचना करी हती। निवृत्त न्यायाधीश रंजना प्रकाश देसाई जाहेरात करी हती कि उत्तराखंड सरकार माटे यूनिफॉर्म सिविल कोड नो मुद्दो तैयार थई गयो छे। निष्णातों की समिति नो अहेवाल अने मुसद्दो प्रेस में छपावा माटे जशे अने पछी उत्तराखंड सरकार ने सौंपाशे। The committee has painstakingly taken into account all shades of opinions and looked into the various statutes and uncodified laws, including the statutory framework in select countries. Besides, the committee has tried to understand the finer nuances of the various customary practices that prevail in different parts of the state. It gives me immense pleasure to inform you that the drafting of the proposed uniform civil code of Uttarakhand is now complete. મહારાષ્ટ્રના પૂર્વ સીએમ ઉદ્ધવ ઠાકરેની પાર્ટી યુનિફોર્મ સિવિલ કોડનું સમર્થન કરી શકે છે। ઉદ્ધવ ઠાકરેના પક્ષના કોઈપણ નેતાએ સમાન નાગરિક સંહિતા પર કોઈ સત્તાવાર નિવેદન આપ્યું નથી। ઉદ્ધવ ઠાકરેની પાર્ટી જો બિલને સંસદમાં લાવવામાં આવશે તો તેને સહકાર આપશે। બાલાસાહેબ ઠાકરેના 3 મહત્વના સપના હતા તેમાં અયોધ્યામાં રામ મંદિર કાશ્મીરમાં 370 હટાવવા અને દેશમાં સમાન નાગરિક સંહિતાનો અમલ થવો જોઈએ। સરકાર સંસદમાં ચોમાસુ સત્ર દરમિયાન યુનિફોર્મ સિવિલ કોડ બિલ લાવી શકે છે।
भारत सरकारे ट्विटर ना केटलाक एकाउंट ब्लॉक करवा अने केटलीक ट्वीट डिलीट करवा आदेश कर्या छे। आ मामले ट्विटर कोलकाता हाईकोर्ट में भारत सरकार ना इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मंत्रालय विरुद्ध केस कर्यो हतो। आ केस ने कोलकाता हाईकोर्टे फगावी दीधो छे। भारत सरकारे 69 हेठ ट्विटर ने केटलाक एकाउंट ब्लॉक करवा आदेश कर्यो हतो, जेमां कोलकाता हाईकोर्टे भारत सरकार की तरफेण में चुकादो आपता ट्विटर की अपील करी हती। जम्मू थी अमरनाथ यात्रा की बाबा बर्फानी की पवित्र गुफा माटे प्रथम टुकड़ी रवाना थई छे। डेप्यूटी गवर्नर और अमरनाथ श्राइन बोर्ड अध्यक्ष मनोज सिन्हाए सवारे लगभग 4:15 मिनिटे प्रथम टुकड़ी ने फ्लेग ऑफ आप प्रस्थान कराव्यु हतु। ते दरमियान तमाम भक्तों भोलेना मंत्रोच्चार कर संपूर्ण भोलेना रंग में रंगाया था। कड़क सुरक्षा वच्चे वाहनों काफला ने काश्मीर जेवा रवाना कर्या हता। यात्रा दरमियान भूस्खलन की संभावनावाड़ी जगहों पर बचवा माटे प्रथम वक्त हेलमेट आपवामां आव्या हता। 1 जुलाई थी भक्तों की एक टुकड़ी परंपरागत बालताल और पहलगाम मार्गे पवित्र गुफा तरफ आगे बढ़े और हिमलिंग की मुलाकात लीधा बाद आती काले परत फरशे।